हेलो गाइस, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप फ्री साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और नो कॉपीराइट। अगर हम चैनल बनाए जिसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें तो ज़्यादा टाइम से हुए वीडियो करते स्टार्ट। तो उसके लिए आपको प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ से प्ले आपको सर्च करना है इफेक्ट। यहाँ पे लिखना है इफेक्ट, यहाँ साइड आ जाएगा साउंड इफेक्ट क्लिक करना है। यहाँ पे आ जाना है, आपको तीसरे नंबर पर लोगो आपको दिख रहा होगा, इस पर टाइप कर लेना है। इस पर टाइप करने के बाद यहाँ पे देखिए ये मेरा डाउनलोड है, अपलोड कर लीजिए। उसके बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद पहले आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। ओपन करने के बाद तो आप जो चाहिए साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे तरीके से आपको डाउनलोड कैसे करना है मैं आपको बता दूँगा। तो क्या मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो यहाँ पे हमको क्लिक करना है। उसके ऊपर यहाँ पे देखिए नीचे लिखा है डाउनलोड ऑप्शन और उसके लिखा प्ले, तो प्ले डाउनलोड करना है। फिर उसके बाद जब प्ले इधर आना है, यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो नो कॉपीराइट आपको मिलेगा। आप जो भी वीडियो में जाते हैं और नो आपको क्रेडिट देना है कुछ आप कोई भी वीडियो जो मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। देखिए बहुत सारे तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में और मैं चैनल सब्सक्राइब लाइक और ऑल पे कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, वीडियो आती रहती है।